الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين ہے دعا خدا سے خصوصی کرم کرے ہے دعا خدا سے خصوصی کرم کرے دے زباں پر وہ بات جو دل پر اثر کرے ہے دین کی ساری ہی باتیں قابل قدر ہے دین کی ساری ہی باتیں قابل قدر ہم جو بھی باتیں سنیں اس کی قدر کرے آمین. محترم مائیں اور بہنیں اور جو مرد حضرات یہاں موجود ہے, کچھ متفرق باتیں آج کی مجلس میں آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہے. اگر یہ پوچھا جائے کہ دنیا میں سب سے قیمتی اور ویلیوبل چیز کیا ہے, تو یقیناً ایک مسلمان کا جواب یہی ہوگا اور ہونا چاہیے کہ ایمان. دنیا میں ایمان سے زیادہ ویلیوبل چیز, قیمتی چیز کوئی نہیں ہے. اللہ نہ کرے اگر کوئی مومن مرد یا عورت ایسی ہیں کہ وہ ایمان کے علاوہ کسی اور چیز کو قیمتی اور ویلیوبل سمجھتے ہیں, تو یہ وہ کھلی غلطی اور بھول میں ہے. ایمان ایک ایسی چیز ہے کہ جو جنت سے چلی ہے اور دنیا میں آئی ہے, اور دنیا سے واپس یعنی ریٹرن بھی یہ عمل جنت میں جائے گا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہم سب کے جد امجد ہے اور یہ سب سے پہلے انسان ہے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے تخلیق کیا اور بنایا, اور ہم سب ان کی اولاد ہیں, اسی لیے ہمیں ابن آدم کہا جاتا ہے کہ آدم کی اولاد. تو ہم سب ابن آدم ہیں. ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہے. ایک بات یہاں یاد آئی, اللہ تبارک و تعالی نے بہت سارے عالم بنائے ہیں, ان میں تین عالم یہ مشہور ہے. ایک عالم جنت ہے کہ وہاں پر خوشیاں ہی خوشیاں, راحتیں ہی راحتیں, آرام ہی آرام, سکھ ہی سکھ, شانتی ہی شانتی,
اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہوگی، وہاں رنج و غم نہیں ہوگا۔ قرآن کریم کئی جگہ اس بات کو اپنے انداز میں کہتا ہے۔ کل جو تراویح میں قرآن کریم ہماری مسجد میں سنایا گیا وہ 24واں پارہ تھا۔ 24ویں پارے کے اندر ایک مقام پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، اور یہ وہ آیت کریمہ ہے کہ جنہیں لسان التبلیغ کہا جاتا ہے، یعنی تبلیغ کی زبان، دین کے جو مبارک کام ہے ان میں اور جو طریقے ہیں ان میں ایک طریقہ دعوت و تبلیغ کا ہے۔ دعوت و تبلیغ کے اکابر میں ایک بڑی شخصیت گزری ہے، حضرت مولانا محمد عمر صاحب پالنپوری نور اللہ مرقدہ۔ حضرت کا لقب لسان التبلیغ ہے کہ تبلیغ کی زبان۔ حضرت کے متعلق سنا کہ حضرت کا جو بیان ہوتا تھا تو عام طور پر حضرت قرآن کریم کا جو حصہ تلاوت فرماتے تھے وہ وہی ہوتا تھا جو مجھے ابھی آپ کو پڑھ کر سنانا ہے، کہ بیان شروع کرنے سے پہلے جو قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے، کچھ آیات یا ایک آیت یا آیت کا ٹکڑا پڑھا اور سنایا جاتا ہے، تو حضرت مولانا مرحوم عام طور پر یہی حصہ جو 24ویں پارے میں ہے اس سے اپنی بات کی ابتدا اور شروعات کرتے تھے۔ وہ کیا ہے کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ۔ یہ آیات حضرت تلاوت کرتے تھے، اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، مفہوم یہ ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، اور پھر اس پر مستقیم الحال رہے۔ مستقیم الحال رہے کا مطلب یہ کہ ثابت قدم رہے، جمے رہے، استقامت انہوں نے اختیار کی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو ایسی جگہ رکھا جائے گا جس کا نام جنت ہے، کہ وہاں پر نہ کوئی خوف ہوگا، نہ کوئی غم ہوگا، نہ کوئی دکھ، نہ کوئی تکلیف۔ اور دیکھیے قرآن کریم کا انداز کتنا اچھا ہے۔ بعض مرتبہ آدمی کو اچھا کمرہ دیا جاتا ہے، اچھا مکان دے دیا جاتا ہے، اچھی ہوٹل میں جگہ دے دی جاتی ہے، لیکن بے عزتی کے ساتھ، بے اکرامی کے ساتھ، کہ دینے کا انداز ایسا ہوتا ہے کہ جس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اچھی جگہ، اچھا کمرہ، اچھی چیز دی تو جا رہی ہے لیکن اکرام کے ساتھ نہیں،
बेइकरामी के साथ, और बेइकरामी के साथ अच्छी चीज मिले तो हमारे बड़े बूढ़े कहा करते थे कि इज्जत के साथ मिली सूखी रोटी बेइज्जती के साथ मिली हुई घी वाली रोटी से बेहतर है। इज्जत नफ्स बड़ी चीज हुआ करती है। हमारे शुएब भाई मौजूद है, वो जानते हैं, रांदेर ही के मेरे उस्ताद थे और दावलू मशरफिया के मोहतमी, मरहूम हो गए। अल्लाह ताला मरहूम को गरी के रहमत करे, जिससे मेरी मुराद है हज़रत मौलाना मुफ्ती याकूब अशरफ रांदेरी रहमतुल्लाह अलैह। एक दिन हज़रत ने हमें दर्स में सुनाया जिसका मफहूम यह है कि इज्जत नफ्स एक ऐसी चीज़ है कि किसी आदमी का काम घटिया से घटिया हो, और इंडिया में हमारी तरफ जिस काम को सबसे घटिया समझा जाता है उसकी मिसाल हजरत ने दी। अब तो खैर ये काम नहीं करना पड़ता, कुछ सिस्टम ऐसी बना दी गई है, खार कुआ जिसे बोलते हैं, कि उसके वास्ते से सारी गंदगी अंडरग्राउंड क्या हो जाती है, हाँ उसको साफ कर दिया जाता है, बहा दिया जाता है, चली जाती है। वरना पहले ये होता था, सादुल्ला साहिब ने भी देखा होगा कि गंदगी घर के अंदर वो जो एक ख़ास चीज़ कुएं की तरह बनाई जाती थी, जब वो भर जाता था तो किसको बुलाना पड़ता था, बंगी को बुलाना पड़ता था। हाँ उसको बंगी कहते हैं, उर्दू में कहते हैं मेहतर। तो बंगी को जो है वो बुलाना पड़ता था। तो देखिए उसका काम, उसका जॉब, वो जो अमल कर रहा है सबसे घटिया। पाखाना ऐसी चीज है कि आदमी अपने पाखाने से भी दूर भागता है, ये फितरी चीज है। अल्लाह ताला ने ऐसा ही उसको जो है इंसान की फितरत को बनाया। आदमी को अपना पाखाना उठाना हो, उठा तो लेगा, साफ तो कर लेगा किसी चीज में, लेकिन कराहत होती है, कराहत होगी उसको, हालांकि उसके अपने बदन से निकली हुई चीज है। लेकिन ये बंगी बेचारा, उसे दूसरों की गंदगी साफ करनी पड़ती थी, उस बोझ को उठाना पड़ता था। लेकिन हजरत ने फरमाया कि काम उसका सबसे घटिया है बज़ाहिर, लेकिन इज्जत नफ्स उसको भी प्यारी होती है। इज्जत नफ्स का मतलब है कि बेइज्जती न करना, उसके साथ भी एहतराम से पेश आया जाए, इज्जत से पेश आया जाए। इसीलिए आपने देखा होगा कोई उससे भी बेहतरामी करता था दो बारा बुलाओ नहीं आता था। क्यों? कि गुदिश्ता आपने उसको बुलाया तो आपने उसका इंसल्ट किया, उसकी बेइज्जती की, उसकी बेइकरामी की, तो इसलिए वो दो बारा फिर नहीं आता। वो नहीं आया, आप उसे कहेंगे हम तुझे डबल पैसे देंगे तब भी नहीं आएगा। तो हजरत ने फरमाया कि इज्जत नफ्स एक ऐसी चीज है कि छोटे बच्चे से लेकर बूढ़े तक और आला हुक्काम से लेकर बड़े से बड़े जो है पोस्ट पर आदमी विराजमान है, उससे लेकर बिल्कुल घटिया दर्जे का काम बज़ाहिर जिसे समझा जाता है उसे भी इज्जत नफ्स प्यारी होती है। तो अल्लाह ने इसमें यही फरमाया कि हम तुम्हें जो जन्नत देंगे ना तो इज्जत के साथ देंगे। हाँ अल्लाह इज्जत के साथ हमें जन्नत के अंदर जो है वो दाखिल फरमाएगा, बेइकरामी के साथ नहीं, बेइज्जती के साथ नहीं। और कुरान ने क्या फरमाया, नुज़ुलम मिन गफूरिर रहीम, कि अल्लाह तो है ही गफूरुर रहीम। तो पता चला कि जो जन्नत मिलेगी ना वो मेरा और आपका कमाल नहीं होगा, ये जन्नत अल्लाह ताला का तमाम पे फजल होगा। इसीलिए रिवायत में है, मफहूम यह है, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के साथ हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे,
تو حضور نے اس موقع پر فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ جنت میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر کوئی داخل نہیں ہوگا، جنت میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر کوئی انٹر نہیں ہو سکے گا، جنت میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی کے بغیر کسی کا داخلہ نہیں ہوگا، چاہے دنیا اس کو بڑے سے بڑا بزرگ سمجھ رہی ہو اور واقعی وہ بڑے سے بڑا بزرگ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر وہ جنت کا مستحق نہیں ہو سکتا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تو بڑی ذہین فتین تھی، بڑی عقل مند خاتون، تو فوراً یہ بات سن کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے سوال پوچھ لیا کہ حضرت، جب تمام لوگ اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، انٹر نہیں ہو سکتے، تو کیا آپ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر جنت میں داخل نہیں ہو سکیں گے؟ اور دیکھیں، جنت بنائی ہی گئی کس کے لیے ہے؟ ارے بولو، کس کے لیے؟ حضور کے لیے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جنت بنائی گئی ہے، اسی لیے سب سے اعلیٰ جنت کس کی ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت، یہ سب سے اعلیٰ جو ہے وہ جنت ہوگی، اور حضور کی جنت سے قریب جنت یہ جنت الفردوس ہے۔ حضور کا جو ٹھکانہ، حضور جہاں پر تشریف فرما ہوں گے، اس سے قریب ترین اگر کوئی جنت ہے تو وہ جنت کون سی ہے؟ جنت الفردوس۔ اسی لیے بخاری شریف کی روایت ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب تم اللہ تبارک و تعالی سے جنت کا سوال کرو تو صرف جنت نہ مانگو بلکہ جنت الفردوس مانگا کرو۔ ہاں، یاد رکھو، اس لیے جب بھی جنت مانگو صرف جنت نہ مانگو بلکہ جنت الفردوس کا سوال کرو۔ یہاں ایک بات سمجھ لو، بڑی سمجھنے کی چیز ہے۔ ایک چیز ہوتی ہے کہ غلبہ حال جس کو کہا جاتا ہے، مجذوب جسے کہتے ہیں، ویسی کیفیت کبھی بزرگوں پر طاری ہو جاتی ہے۔ کیسی کیفیت؟ کہ وہ مغلوب الحال ہو گیا، غلبہ حال نہیں، مغلوب الحال، کہ وہ مغلوب الحال ہو جاتا ہے، مجذوبانہ جو کیفیت ہوتی ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اس صورت میں بڑے سے بڑا بزرگ ہو، وہ عمل کرے گا میرے اور آپ کے لیے قابل تقلید اور قابل اتباع نہیں ہے، چاہے وہ بڑے سے بڑا بزرگ ہے، ٹاپ کا بزرگ ہے، پہنچا ہوا بزرگ ہے، لیکن اس کا وہ عمل اگر قرآن و سنت کے منافی ہوا تو میرے اور آپ کے لیے قابل تقلید نہیں ہے۔ بعض مرتبہ جب ہم ایسی باتیں سنتے ہیں تو زبان سے کہہ دیتے ہیں سبحان اللہ، الحمدللہ۔ ارے یہ سبحان اللہ کا موقع نہیں ہے، ہاں یہ کوئی سبحان اللہ کا موقع نہیں تھا، ہم لوگ بات کو سمجھتے نہیں ہیں اور اتنے متاثر ہو جاتے ہیں ایسی باتوں سے کہ ہم واہ واہ اور اش اش کرنے لگتے ہیں، حالانکہ غلط چیزیں ہو، یعنی وہ غلط موقع پر اش اش کرنا ہے۔ ہاں، اس میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ مغلوب الحال آدمی سے وہ عمل ہوا، مرد ہے یا عورت، ہم اسے برا بھلا نہیں کہیں گے کرنے والے کو، کیوں؟ مغلوب الحال، اسے اس وقت پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کیا کر رہی ہوں، پتہ ہی نہیں ہوتا۔ اس لیے یہ عادت چھوڑو بغیر سوچے سمجھے سبحان اللہ بولنے کی، الحمدللہ بولنے کی، پہلے بات کو سمجھا کرو، سوچا کرو کہ کہیں یہ قرآن و سنت کے منافی عمل تو نہیں ہے اور ہم اس پہ واہ واہ اور اشش کر رہے ہیں۔ میں آپ کو سناؤں گا، ابھی وہ دو تین مثالیں دیتا ہوں تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اگر میں آپ کو یہ بات نہ بتاتا اور آپ سن لیتے تو آپ کہتے واہ واہ ماشاء اللہ کیا بات ہے، لیکن یہ میں نے تمہید باندھ دی، آپ کو بتا دیا،
और ये उलमा ने लिखा है, बड़े से बड़ा बुजुर्ग हो हमारे लिए काबिल अमल कुरान सुन्नत, हाँ बड़े से बड़ा हो हमारे लिए वही काबिल अमल है। हरमैन शरीफैन के अंदर आधा घंटा, 40 मिनट, 45 मिनट अरबी में खुतबा होता है, वो मेरे और आपके लिए काबिल तकलीद नहीं है, काबिल अमल नहीं है, चाहे हरमैन शरीफैन में हो रहा है, हम वैसा नहीं करेंगे अपनी मस्जिद, चाहे वहां हो रहा है। क्यों? मेरे लिए काबिल तकलीद, काबिल इत्तिबा, काबिल अमल किसका क्या है? कुरान और सुन्नत, हदीस भी नहीं, कुरान और सुन्नत। इसीलिए देखिए हुजूर ने एक हदीस में फरमाया जिसका मफहूम यह है कि कुरान और सुन्नत को लाजिम पकड़ियो तो कभी तुम गुमराह नहीं होंगे। कुरान और सुन्नत को क्या करना? तुम लाजिम पकड़ना। या हदीस नहीं फरमाया, हुजूर ने क्या फरमाया? सुन्नत। इसलिए कि सुन्नत यूनिवर्सल होती है, दुनिया भर में, जहां भर में, आलम भर में सुन्नत हर जगह एक ही होगी। हदीस में तो रद्दो बदल हुआ है, हदीस में तो तब्दीली हुई है कि कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन सुन्नत में कभी तब्दीली नहीं होती। इसलिए हुजूर ने फरमाया कि कुरान और सुन्नत को लाजिम पकड़ना। यहां एक बात और ऐड कर लो, हुजूर ने फरमाया जिसका मफहूम यह है कि अलैकुम बिसुन्नति व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन औ कमा काल अलैहि सलातु वस्सलाम। हुजूर की सुन्नत ही में खुलफाए राशिदीन की सुन्नत भी शामिल है, याद रखियो। हुजूर ने क्या फरमाया? एक बात तो ये फरमाई कि मेरे बाद, यानी हुजूर की जिंदगी में तो सहाबा ऐसा करते ही थे, तो मेरे बाद सहाबा भी और कयामत तक जो इन्नल लजीन आमनु आएंगे उनसे कहा गया कि दो चीजों को लाजिम पकड़ना, उसे मत छोड़ना, दो चीजें तुमने लाजिम पकड़ी तो गुमराह नहीं होंगे। और वो दो चीजें क्या? नंबर एक कुरान करीम और नंबर दो सुन्नत। और इसी सुन्नत में हुजूर ने फिर ऐड किया है अलैकुम बिसुन्नति व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, कि मेरी सुन्नत को भी लाजिम पकड़ो और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को भी लाजिम पकड़ना। यह आज के दौर में समझने की चीज है। हरमैन शरीफैन में पता नहीं वो क़ियामुल लैल पढ़ते हैं या तरावी पढ़ते हैं, 8 पढ़ रहे हैं या 10 पढ़ रहे हैं अल्लाह जाने, के 10 में अब वो 2 रकत जो वितर की वो 3 पढ़ते हैं ना, तो वो 2 सलाम से पढ़ते हैं। ये सादुल्ला साहिब मौजूद है, पूछो इनसे, ये वितर 2 सलाम से पढ़ते हैं। तो अब अगर मुझे नहीं पता, मैंने गौर से नहीं देखा, अब वो लोग 11 रकत पढ़ रहे हैं या 13 पढ़ रहे हैं, मुझे नहीं मालूम कितनी पढ़ रहे हैं, आपको मालूम है? हैं? अगर 13 पढ़ रहे हैं तो 10 रकत अलग हुई, 3 वितर हो गई, 8 पढ़ रहे हैं तो 3 वितर हो गई, और हम लोग 10 तरावी समझते हैं, हालांकि वो 10 रकत तरावी नहीं, वो 2 रकत वितर की है, क्योंकि उससे पहले 8 रकत पढ़ी गई तो हर 2 रकत में सलाम फेरा जाता है। अब यहां भी इमाम साहिब ने हरमैन शरीफैन में सलाम फेरा तो हमारे लोग ये समझते हैं ये 2 रकत भी तरावी है। अरे वो तरावी नहीं है, वो वितर की नमाज 2 सलाम से पढ़ते हैं, हैं भाई अब्दुल सलाम, वो वितर की नमाज 2 सलाम से जो है वो पढ़ते हैं, कि 2 रकत पे सलाम फेर देंगे, फौरन खड़े होंगे, फिर अल्लाहू अकबर कहेंगे और 1 रकत जो है वो पढ़ाएंगे और फिर जो है वो सलाम फेरेंगे। अब लोगों को इश्काल होता है कि तरावी कितनी रकत है। सुनो, हमारे लोग बचपन से जो पढ़ते आए तरावी की 20 रकत, अपने बाप दादा को देखते आए, लेकिन अब उनका भी दिमाग ऐसी ऐसी बातें अख्ज करने लगा है, पकड़ने लगा है कि अल्लाह हम तमाम की हिफाजत फरमाए।
और देखिए एक चीज तो होती है कि लोग 8 रकत तरावी और 10 रकत हो क्यों ले लेंगे, उसमें आसानी है, हैं जल्दी पूरा हो जाएगा। और आसान अमल किसको अच्छा नहीं लगता, सबको अच्छा लगता है कि भाई 20 रकत की जगह 8 रकत जो है तरावी पड़ी जाए, 10 रकत पड़ी जाए। मैं इल्मी दलाइल में नहीं जाऊंगा, ऐसी बात आपको बताऊंगा इंशाल्लाह आपका दिमाग भी उसको कबूल कर लेगा, आपको समझ आ जाएगी। पहले ये समझो हुजूर ने क्या फरमाया, किसको लाजिम पकड़ो जल्दी बोलो, कुरान और सुन्नत को, नंबर एक। नंबर दो फरमाया अलैकुम बिसुन्नती, मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ो, व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन। सिर्फ राशिदीन नहीं फरमाया, आगे एक लफ्ज बढ़ाया अल महदीयीन, के खुलफाए राशिदीन क्या है, हिदायत याफ्ता है, वो हिदायत याफ्ता है। इसीलिए अकबर इलाहाबादी ने यही कहा ना कि दुरफशानी ने तेरे कतरों को समंदर कर दिया, दुरफशानी ने तेरे कतरों को समंदर कर दिया, आंखों को बीना कर दिया, दिल को रोशन कर दिया, खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। कि सहाबा क्या थे, खुद राह पर नहीं थे ईमान लाने से पहले, हाँ जुमला पूरा सुनना, ईमान लाने से पहले वो खुद राह पर नहीं थे, लेकिन ईमान ले आए, हुजूर की बरकत से राह पर आ गए, तो न सिर्फ ये कि राह पर आए, दूसरों की हिदायत का जरिया बन गए। क्या बन गए, दूसरों की हिदायत का जरिया बन गए। अहलुस सुन्नत वल जमात का ये अकीदा है, याद रखियो ये अकीदा है कि चारों खुलफा जो हैं वो राशिदीन हैं और हिदायत याफ्ता है। इसीलिए हुजूर ने फरमाया कि मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ो और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को लाजिम पकड़ो। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि हुजूर ने तरावी 20 रकत पढ़ी है, और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत बहुत मुख्तसर रहा है, 2 साल से कुछ ऊपर है, 3 साल भी पूरे नहीं है। आप हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत बहुत कम मामूली रहा है। और ये भी आप याद रखिए, पढ़िए आप किताबों में, आपको मिलेगा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का जो दौरे खिलाफत है वो इस्लाम की हिफाजत में गुजरा है, दुश्मनाने इस्लाम से मुकाबला करते हुए गुजरा है। क्यों, जैसे ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमाया, बल्कि हजरत की जिंदगी ही में अखीरी दौर में एक आदमी ने किसका दावा कर दिया, नबूवत का दावा कर दिया कि मैं नबी हूं, उसका नाम था मुसैलमा कज्जाब, कज्जाब लगा है उसके साथ कि सबसे बड़ा झूठा, तो उसने नबूवत का दावा किया। हुजूर अभी मौजूद है दुनिया में और पर्दा फरमा गए हुजूर, एक तरफ नबूवत का दावा, दूसरी तरफ जो लोग नए नए ईमान लाए थे उन्होंने ये कहा कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जिस तरीक पर ज़कात निकालते थे अब नहीं निकालेंगे उस तरह, यानी ज़कात तो निकालेंगे लेकिन उस तरीक पर नहीं निकालेंगे जिस तरीक पर हम हुजूर के ज़माने में निकाला करते थे। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने उस मौके पर फरमाया, तारीख में सिद्दीक अकबर का ये जुमला सुनहरे हुरूफ से लिखने के काबिल है। सिद्दीक अकबर ने उस मौके पर फरमाया कि सुनो, तुम मेरे महबूब के ज़माने में, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ज़कात में अगर एक रस्सी भी निकाला करते थे, वो रस्सी देने से भी तुमने इनकार किया, तो मैं तुमसे जिहाद करूँगा। हालांकि हजरत उमर जैसा आदमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हैं हजरत उमर जैसा आदमी, वो भी उस मौके पर
ये उनकी ज़ुबान से निकला और ये मशवरा दिया सिद्दीक अकबर को कि अभी अभी हुजूर दुनिया से पर्दा फरमा गए हैं, अभी इंतिशार जो है वो मौजूद है। और आप जानते हैं कि पहली बात तो वहीं पेश आ गई कि भाई खलीफा कौन बनेगा, मुहाजिर बनेगा या अंसार जो है वो बनेगा, एक बात तो यही पेश आ गई उस मौके पर। हजरत साद बिन उबादा रजी अल्लाह ताला अन्हु की जुबान से ही निकला, कहने लगे कि एक हमारा होगा एक आपका होगा। खैर उस तफसील में नहीं जाना मुझे, किसी तरह उस मसले को हल किया। एक तरफ ये चीज, एक तरफ मुसलमा कज़्ज़ाब ने नबूवत का दावा कर दिया, तीसरी तरफ जो हैं ये कह रहे हैं कि हम ज़कात उस तरीक पर नहीं निकालेंगे जिस तरह हुजूर के ज़माने में निकालते थे, चौथा मशवरा हज़रत उमर का आ रहा। हज़रत उमर फरमा रहे हैं मसलिहत का तकाजा ये है कि अभी उनको न छेड़ा जाए, इस मसले को वैसे ही रहने दिया जाए। लेकिन सिद्दीक अकबर ने फरमाया कि नहीं, अबू बकर के होते हुए दीन के किसी हुक्म में कमी आ जाए और अबू बकर की जान में जान मौजूद हो, तन में रूह मौजूद हो, ये कैसे हो सकता है? अबू बकर जिंदा हो और हुजूर के दीन पर के गले पे छुरी फिराई जाए, सिद्दीक अकबर से बर्दाश्त नहीं हो सकता। ये जुमले फरमाया कि नहीं उमर, तुम्हारी ये राय मुझे मंजूर नहीं है, तुम्हारा ये मशवरा काबिल कबूल नहीं है, मैं तो उनसे जंग करूंगा, उनसे लड़ूंगा, या तो वो मेरी बात मान ले या मैं उनका काम तमाम कर दूं। तो सिर्फ इतना आपको बताना है, सिद्दीक अकबर का दौर इसी में गुजरा है, ये सब फितनों को काबू करने में। इसलिए सिद्दीक अकबर का जहन इस तरफ नहीं गया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तरावी पढ़ाई जमात से सहाबा को 20 रकत, चौथे दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरावी पढ़ाने के लिए मकान से बाहर नहीं निकले, सहाबा किराम जो हैं वो घर के बाहर जमा थे, देर तक इंतज़ार किया, फिर समझ गए कि अब हजरत जो हैं बाहर तशरीफ़ लाने वाले नहीं हैं तो चल दिए। दूसरे दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम यह है कि मैं इसलिए बाहर नहीं निकला कि अगर हम ये अमल जारी रखते तो अल्लाह ताला तरावीह की नमाज को क्या कर देता, फ़र्ज कर देता। अब यहाँ एक उसूली बात समझो, उसूल की बात। एक काम तो अल्लाह ताला खुद फ़र्ज करता है कि भाई ये काम फ़र्ज है, लेकिन एक काम इस तरह भी फ़र्ज होता था, ज़रूरी होता था कि नबी भी उस काम में इंटरेस्टेड है और सहाबे किराम भी उस काम में इंटरेस्टेड है, दोनों तरफ से कैफियत यकसा है कि दोनों ये चाहते हैं कि इसको हमेशा अंजाम दिया जाए, गोया के फ़र्ज की तरह। तो दोनों तरफ जब चाहत बराबर हो और वो अमल अब तक शरीयत में फ़र्ज न हो बल्कि सुन्नत हो, नफिल हो वो अमल या सुन्नत हो, लेकिन चाहत उनकी अदायगी की दोनों तरफ फ़र्ज की तरह हो, गोया के फ़र्ज को वो जिस तरह अदा करते हैं, तो अल्लाह ताला जब ये देखते हैं कि नबी वो भी यही चाह रहे हैं, सहाबाए किराम उनकी भी चाहत यही है, तो अल्लाह ताला फिर उस अमल को क्या कर देते हैं, फ़र्ज कर देते हैं, उस अमल को फिर अल्लाह ताला फ़र्ज कर देते हैं। अब देखिए इधर हुजूर की भी चाहत बराबर थी, 3 रकत मुसलसल पढ़ाई, चौथे दिन भी खुद अदा की 20 रकत। अब ये उस रिवायत में नहीं है 20 रकत, इब्ने अब्बास की रिवायत में है कि वो 20 रकत जो है वो पढ़ी है, और सहाबा की भी यही चाहत थी, तभी तो मस्जिद के बाहर वो डेरा लगाकर बैठे हुए थे। तो अगर दोनों तरफ चाहत इस तरह की हो और ये अमल जारी रहता तो तरावी क्या हो जाती, फ़र्ज हो जाती, और अदायगी न करने पर आदमी गुनहगार होता। वैसे भी बगैर किसी उज्र के आज भी नहीं अदा करेगा तो गुनहगार तो है ही, इसलिए कि ये सुन्नत मुअक्कदा है, ये तरावी क्या है,
सुन्नते मुअक्कदा है, और सुन्नते मुअक्कदा को बगैर किसी खास उज्र के छोड़ देना, तर्क कर देना, उस पर आदमी गुनहगार होता है। दूसरी मिसाल ले ले, हुजूर मिसवाक। देखिए इस मिसाल में सहाबा का जज्बा आसमान पर था, हुजूर ने तो वे चाहत थी तरावी की, लेकिन उस मेयार की नहीं थी जो सहाबा की थी, चूंकि हुजूर जानते थे कि ये क्या हो जाएगा, फर्ज हो जाएगा। दूसरी मिसाल उल्टी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिसवाक से बड़ी मोहब्बत थी। किससे? मिसवाक से हुजूर को बड़ी मोहब्बत थी। अब यह अमल भी हमसे छूटता जा रहा है। औरतें तो आम तौर पे मिसवाक करती ही नहीं, इल्ला माशाल्लाह। अरे भाई, ये मिसवाक सुन्नत सिर्फ मर्द के लिए थोड़ी है, ये तो औरत के लिए भी है। लेकिन औरत घर में टूथब्रश जो है वो लाएगी, खराब हो जाए उससे पहले लाएगी, पहले से लाकर रखेगी। अब देखिए सुन्नत भी है और सस्ती भी कितनी है, उस लकड़ी से ये लकड़ी सस्ती है, लेकिन लड़की समझती नहीं है, हैं? तो जो है वो इतनी सस्ती जो है वो चीज है, लेकिन माँ बाप ने और असातिजा ने भी इसमें असातिजा भी बराबर के जो है इस जुर्म में, अगर लफ्ज सही हो तो शरीक है, कभी वो रगबत दिलाते ही नहीं मिसवाक की। मदारिस में, मकातिब में, यहां तक के दावलूम में भी असातिजा तलबा को मिसवाक की जो रगबत दिलानी चाहिए दिलाते ही नहीं, माँ बाप भी नहीं दिलाते हैं। लड़कियों के मदरसे में, जामियात में जो आलिमात है वो भी नहीं दिलाती है, इल्ला माशाल्लाह होगा। और कैसी हुजूर की सुन्नत, और हुजूर को इस अमल से कैसी मोहब्बत। दो बातें मैं कहूं आपको, उलमा ने ये लिखा है कि एक चीज ऐसी है कि उसका सवाल करना शरीयत की नजर में मायूब नहीं है। देखिए सवाल करना, हाथ फैलाना बिला किसी जरूरत के शरीयत में पसंदीदा नहीं है, यह अलग चीज है। हमें हाउसिंग से कोई चीज लेनी है, काउंसिल से कोई चीज लेनी है, हुकूमत से लेनी है, वो हम फॉर्म फिल करते हैं, वो इसमें शामिल नहीं है, वो तो हमारा हक है, हैं? वो तो हमारा हक है। लेकिन एक ये चीज, जैसे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में आप देखते हैं कि हट्टा कट्टा आदमी है, कमा सकता है, सब कुछ है, फिर भी वो क्या करते हैं, हाथ फैलाते रहते हैं, शरीयत में पसंदीदा नहीं है। इसलिए हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, ऐसे लोगों को जकात मत दो वरना तुम उनकी आदत बिगाड़ोगे। हट्टे कट्टे को हजरत मुफ्ती सईद अहमद साहिब पालनपुरी नवर अल्लाह मरकदहू का बड़ा प्यारा जुमला है, आरिफ भाई, हजरत फरमाते थे कि इस तरह से हमने आदतें बिगाड़ी है। एक खास मौके पर हजरत ने फरमाया था कि हमने आदत बिगाड़ दी है उनकी, तो अब वो काम क्यों करेंगे। तो हजरत ने उस मौके पर फरमाया कि रोजी मिले यूं तो काम करे क्यों, हैं? रोजी मिले यूं तो काम करे क्यों। वो किया इंडिया में, अब तो कुछ कम है कि लोग काम नहीं करते थे, भाई इंग्लैंड गेलो छे, अमेरिका, कनाडा, मामा, चाचा, फूफा हैं, वो भेजेंगे तो अपना काम चलता रहेगा, वो बैठे रहते हैं, गपशप करते रहते हैं पूरा दिन, और पीते रहते हैं, दिमाग खाते रहते हैं और ये पीते रहते हैं। ये आदत हमने बिगाड़ी, तो क्यों काम करेंगे। गांव में दुकान होती है तो ता हूँ चाले उधारी, अखू वरस वाणियन था उधार करे, रमजान में पैया आवे तो चुकी आवे, हैं? ये आदत हमने बिगाड़ी, बरसों से बिगाड़ी, क्यों काम करेंगे। पता है कि ये बनिया साल भर जो है क्या देगा, हमें उधार देगा, और बनिया भी होशियार है, उधार वैसे ही नहीं देता, वो अंदर अपना भी वो लगाता है, सूद के साथ वसूल करता है, बनिया आदमी थोड़ी कुछ धोखा खाता है। तो ये हजरत ने फरमाया था, और हजरत ने एक बात ये भी फरमाई थी कि मैंने अपनी जिंदगी में, मुफ्ती सईद अहमद साहिब पालनपुर रहमतुल्लाह, अपनी जिंदगी में किसी सिख को कभी भीख मांगते नहीं देखा। जो सिख कम्युनिटी है, हजरत ने फरमाया मैंने ट्रेन का सफर किया, बस का सफर किया, वैसे ही जो है वो अपनी सवारी में सवार किया, मैं घुमाऊं, मैंने किसी सिख को
सवाल करते नहीं देखा है। क्यों? वहां पहले से ही जहन बनाया जाता है। और ये देखिए, वो काम कम करेंगे, बिजनेस ज्यादा करेंगे, छोटा सा स्टूल लेकर बैठ जाएंगे। तो जहन बनाया गया, हमने अपनी कौम, अपने खानदान, अपना मुआशरा, अपनी सोसाइटी, अपना समाज, उसकी आदतें मैंने और आपने बिगाड़ी है। इसलिए वो करते ही नहीं कि सबसे अच्छा काम यही है कि भाई हाथ फैलाओ। देखिए मैं आपको रिवायत सुनाऊं, मफहूम ये है। एक सहाबी ने आकर हुजूर से सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में ये भी कर सकते थे, एक ऐलान कर देते तो हुजूर के ऐलान पर सहाबा ढेर लगा देते चीजों का जो सवाल किया है और उसकी मदद कर देते। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं किया, बल्कि उनको क्या दिया, जिसको हम गुजराती में कहते हैं कि कुआडी है न हाथों, तो दस्ता, वो दस्ता दिया और वो चीज जिससे काटी जाती है ये दिया, और फरमाया कि ये पकड़ो, ये लो, जाकर मजदूरी करो। और आगे फरमाया मफहूम ये, अल्लाह ताला को जो आदमी अपनी हाथ से कमाई करता है, मेहनत मजदूरी करके खाता है, ये वो अल्लाह की नजर में सबसे ज्यादा महबूब। तो हुजूर ने क्या कर दिया? देखिए दूसरी मिसाल, यानी हम तो छोड़ते ही नहीं। पहले तो लोग जकात नहीं में मना नहीं करते थे, अब तो हमारे लोगों की आदत इतनी बिगड़ी है कि सूद में भी मना नहीं करते। जकात मांगने आओ और आप यूं कहो कि जकात तो ओछी छे पण इंटरेस्ट ना पे, कि आपने बद्दुच चाहे है, हाँ के अपन को सब चलता है। हालांकि सूद मुसलमान के लिए फुकाहा ने पहले मना किया था, इंटरेस्ट का पैसा। आप जानते हैं इंटरेस्ट का पैसा पहले, अगर आपको याद हो, आप बड़ी उम्र है आपकी, आप नहीं लेते थे बैंक से। मुफ्तियाने किराम हमें मना करते थे कि बैंक से सूद का पैसा नहीं उठाना है। लेकिन फिर क्यों उठाया गया, क्यों मसला और फतवा बदला? इसलिए कि देखने में आया कि उससे फिर न होने के, मैं जुमला अदा नहीं करूंगा, मुझे मालूम है लेकिन मुनासिब नहीं है, न होने का काम होने लगा उससे। तो इसलिए अब हमारे मुफ्तियाने किराम ने बाद में फतवा बदला कि सूद की रकम उठा लो। अब देखिए दोनों तरफ सादुल्ला साहिब, जिसकी रकम है उसकी भी सोच तब्दील हुई, और जो जकात खाते थे, हकदार थे, उनकी भी सोच तब्दील हुई। मुझे याद है हजरत मौलाना महफूजुर रहमान शाहीन जमाली साहिब नव्वरल्लाहु मरकदहु जब तशरीफ़ लाए, तो मसले मसाइल की मजलिस मुफ्ती साहब की भी पहले जो फोन जिस तरफ रखा है ना मस्जिद में, उधर होती थी, है ना, फिर उस तरफ आई, तो खैर इधर उधर होता रहा वो। तो मौलाना शाहीन जमाली साहिब नव्वरल्लाहु मरकदहु भी तशरीफ़ लाए थे, तो यहाँ मसले मसाइल की मजलिस होती थी, अगर आपको याद हो तो, तरावी के बाद। एक बंदे ने मसला पूछा, और किसने पूछा वो भी मुझे याद है। वो पूछने लगा कि हजरत, हम सूद की रकम किसी गरीब को दे तो उस पर सवाब की नीयत कर सकते हैं? अब देखिए, इसको सूद पे भी सवाब चाहिए। बिल्कुल बेसूद जुमला है, सूद बेसूद है। बेसूद जानते हो ना, बेसूद यानी बेफायदा। हमारे हजरत मौलाना अबरार अहमद साहिब दुल्हवी रहमतुल्लाह अलैह एक शेर पढ़ा करते थे शोएब भाई के, बेसूद जलाता फिरता है सीने में चिराग उम्मीदों के, बेसूद जलाता फिरता है सीने में चिराग उम्मीदों के, इस पर भी कभी गौर किया के हर सांस हवा का एक झोंका है। क्या फरमाया शायर ने, बड़ी बड़ी लंबी उम्मीदें मत बांधा करो, जिंदगी हर एक सांस जो हवा के झोंके की मानी है। चिराग जल रहा हो, हवा का झोंका आता है तो क्या हो जाता है, बुझ जाता है, खत्म उसकी जिंदगी। फरमाया इंसान का भी यही हाल है, बड़ी बड़ी उम्मीदें जो है वो लगाए फिरता है, और एक मौत का झोंका जो है वो आता है और खत्म। खैर, तो वो साहिब कहने लगे कि सूद पर। अब हजरत मौलाना मरहूम ने जवाब दिया कि जी बिल्कुल इस पे सवाब मिलेगा। और दलील क्या दी हजरत ने कि हाँ, चाहे सूद का माल है लेकिन माल निकालने में दिल को तकलीफ तो होती है। ये हजरत ने फिर उस पर दलील भी दी। मजलिस ख़त्म हुई, फिर तो लोग होते थे, मैंने कुछ नहीं कहा।
दूसरे दिन हजरत को मैं तन्हाई में मिला और मैंने हजरत से कहा, हजरत कल आपने जो मसला बताया उस पर नज़र सानी करने की ज़रूरत है। आपने ये फरमाया कि सूद का पैसा देने वाले को, निकालने वाले को उस पर सवाब मिलता है। मैंने कहा, हजरत उलमा ने बिल्कुल मना लिखा है, सूद तो गलाजत है, गंदगी है, नजासत है, नजासत पे कभी सवाब मिलता है? तो मैंने कहा, हजरत ये तो सब उलमा इस पे मुत्तफिक है और इसीलिए तो शुरू में सूद का पैसा बैंक से उठाने को मना करते थे। हजरत ने फरमाया कि जी जी बिल्कुल आपकी बात सही है, कल जहन में नहीं रहा, इंशाअल्लाह आज वापस मैं उसकी तलाफी करूंगा। दूसरे दिन हजरत ने मजलिस में फिर कहा था कि कल जो मैंने मसला बयान किया था जी एक साहिब के पूछने पर कि सूद की रकम निकालने पर सवाब मिलता है नहीं मिलता, मैंने कहा था, वो हजरत ने मेरी तरफ इशारा किया कि इमाम साहिब ने तवज्जो दिलाई, तो लिहाजा वो कल मुझसे मसला बताने में सहव हो गया था। इसलिए याद रखो, सूद की रकम निकालने पे कभी सवाब नहीं मिलता, उसको तो टच हाथ ही नहीं लगाना चाहिए था पहले, लेकिन एक खास मकसद से उलमा ने इजाजत दी। और एक बात आज ये भी याद रखिए, आप कहेंगे कि मौसा पहला आ फतवा पछी आ फतवा, भाई फतवा वो हालात जमाने के एतबार से उसमें तब्दीली हो सकती है। समझ आया? एक जुमला याद रखना, हालात जमाने के एतबार से फतवे में तब्दीली हो सकती है कि अब उस वक्त का तकाजा वो होता है। ये कोई अल्लाह की आखिरी वही नहीं होती, नबी तो अब है नहीं, उलमा मेहनत करके, फुकाहा मेहनत करके, कुरान और सुन्नत में गौर और खौज करके वो जो है ये बात मालूम करते हैं, फिर नजर आता है तो वो तब्दीली हो जाती है। तो इसलिए कहा कि सूद की रकम ले लो, इसलिए याद रखो सूद की रकम किसी को दो तो सवाब की नीयत नहीं होनी चाहिए, ये तो गलाजत है। अच्छा, अब एक तरफ ये हुआ, दूसरी तरफ अब हमारे लोग, अब मुफ्तियाने किराम ने फतवा दिया कि जो जकात का मुस्तहिक है उस और मुसलमान है उसको ये रकम दी जा सकती है अगर जरूरतमंद हो। अब तो हर आदमी रकम दे के जरूरतमंद बन गए, और बात उससे आगे बढ़ी, मस्जिद वाले भी जरूरतमंद बन गए। अब बाज मस्जिद वाले पूछते हैं कि मौल साहब, अच्छा एक फतवा क्या दिया था आरिफ भाई फुकाहा ने कि ये सूद की रकम जो है उससे टॉयलेट वगैरह बनाने हो उसमें इस्तेमाल करो, चूंकि है गलाजत तो गलाजत में ही जाएगी। समझ आया? कि है नजीस तो वैसे ही कामों में जो है वो जाएगी, इसलिए कहा कि ऐसे टॉयलेट वगैरह गरीब आदमी के क्या कर दो, घर में ना हो, मकान बना रहा हो तो इस रकम से गरीब आदमी को क्या बना दो, टॉयलेट वगैरह जो है वो बना दो। अब मस्जिद वाले पूछने लगे कि मौल साहब अपनी यानी अपनी मस्जिद नहीं है? हाँ, यहाँ के लोग नहीं पूछ रहे, वरना ये तो ये भी एक बड़ी मुसीबत है। तो मैं एक आम बात कर रहा हूँ कि भाई अब मस्जिद की रकम पड़ी होती है बैंक में और सूद आ जाता है तो वो पूछते हैं कि मौल साहब आपड़े भी तभी टॉयलेट की जरूरत तो आपड़े नहीं बनाई सके कि नहीं? मैं कह जो कहाँ कहाँ पहुँच गया, पहले तो जिसको हाथ लगाना जायज नहीं था, जिसको टच करना सही नहीं था, जिसको बैंक से लेना सही नहीं था, अब हमारे लोग लेने लगे, जाते जाते होते होते बाद मस्जिद तक पहुंच गए। और ये मसले आपको किताब में मिलेंगे, किताब में है पूछा गया सवाल कि मस्जिद के काम में इस्तेमाल हो सकते हैं कि नहीं। खैर, बात कहां से चली थी, मैं आपको ये कह रहा था कि चले जहां से भी चली हो पता नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ो और खुलफाए राशिदीन की। तो हजरत अबू बकर का पूरा दौर फितनों की उसके अंजाम तक पहुंचने में गुजरा है, फिर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौर आया, माशाल्लाह इस्लाम को एक गलबा कुव्वत हासिल हो गई वापस और इस्लाम खूब फैला और लोग अलग अलग अपनी तरावी की नमाज पढ़ते थे। बुखारी शरीफ में है ये मफहूम है, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने एक साहिब जिनका नाम है हज़रत तमीमे दारी रदी अल्लाह ताला अन्हु उनको इमाम बना दिया और कहा कि 20 रकत तरावी तुम इमाम बन के पढ़ाओ। लोगों से फरमाया, सहाबा भी है, और देखिए आखिरी सहाबी का इंतकाल हुआ है सन हिजरी 110 में, और हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत तो कायम हो गई थी सन हिजरी 13 में। इसका मतलब कि सहाबा की अच्छी खासी जमात मौजूद थी, अच्छी खासी।
आखिरी सहाबी सन हिजरी 110 में इंतकाल किए हैं। किसी सहाबी ने ये नहीं कहा कि हुजूर ने तरावी की कितनी रकत पढ़ाई, 8 रकत पढ़ाई। भाई क्या सहाबी का के ईमान से हमारा ईमान मजबूत हो सकता है? हुजूर ने फरमाया नहीं हो सकता, जवाब दो नहीं हो सकता। क्यों? हुजूर ने फरमाया हदीस है कि तुम पहाड़ के बराबर सदका अल्लाह की राह में करो, और मेरा सहाबी एक मूद, एक आला आता था अरब के अंदर उस जमाने में, तो उतना सदका करे तो तुम वहां नहीं पहुंच सकते। तो सहाबी तो सहाबी थे, तो क्या सहाबा ऐसा करते? अब लोग कहते हैं कि हजरत उमर के डर से किया। भाई हजरत उमर के डर से किया तो हजरत उमर के बाद हजरत उस्मान के जमाने में क्यों 20 होती रही? आप कहेंगे हजरत उस्मान के डर से किया तो हजरत अली के दौर में क्यों होती रही? हजरत अली के डर से किया तो बाद में क्यों होती रही? और मदीना शरीफ के एक इमाम साहिब ने ये प्लान हरमेन वालों का कब से है कि यहां जो है वो 8 रकात कर दी जाए। लेकिन मदीना शरीफ के एक इमाम गालिबन नाम शेख मोहम्मद बिन मोहम्मद सालिम बिन अतिया या ऐसा कुछ मिलता जुलता नाम है, उन्होंने एक किताब अरबी जुबान में लिखी और ये साबित किया कि हरमेन शरीफेन में हुजूर के दौर से लेकर जब तक किताब उन्होंने लिखी, हवाले के साथ रेफरेंस के साथ साबित किया कि 20 रकत तरावी होती आई, 20 रकत से कम तरावी नहीं हुई है। अब जो लोग कहते हैं 8-8, मैं उनसे कहता हूं कि तुम हुजूर के इरशाद पे अमल नहीं करते। हुजूर ने क्या फरमाया? मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ो और मेरे खुलफाए राशिदीन, तो हजरत उमर शामिल है ना खुलफा में, तो अब तुम क्यों लाजिम नहीं पकड़ते? तुम ज्यादा सुन्नत के पाबंद हो या हजरत उमर? तो इसका मतलब ये हुआ कि हम हजरत उमर के मुतालिक ये गुमान करें कि अल्लाह बचाए नकले कुफ्र कुफ्र ना बाशर कि हजरत उमर ने हुजूर की मंशा के खिलाफ किया, कि हजरत उमर को हुजूर की सुन्नत का इतना लास और इतना लिहाज और पास नहीं जितना आज के मुसलमान को हो गया। बस यही बात याद रखो कि आज के जो 8 पढ़ते हैं उनका मकाम हजरत उमर जैसा है, ये देख लो। आज के जो 8 पढ़ रहे हैं तो क्या उनका ईमान हजरत उमर के ईमान जैसा है? आज के जो 8 और 10 पढ़ रहे हैं क्या उनका इश्क उनकी मोहब्बत हजरत उमर जैसी है? बस इतना आपको जवाब देना है, आगे आप समझदार हैं। खैर बात यहां से चली थी कि 3 आलम अल्लाह ने बनाए, तो जन्नत में क्या है? राहत ही राहत, और दोजख में जहन्नम में तकलीफ ही तकलीफ, वहां राहत नाम की कोई चीज नहीं होगी। और तीसरा यह आलम आलम दुनिया है, इसमें राहत भी है और तकलीफ भी है। और हजरत आदम से बात चली कि जब पुतला बनाया 40वें दिन रूह फूंकी गई, 39 डेज हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर शाह अब्दुल अजीज लिखते हैं कि गमों की बारिश हुई 39 डेज, और एक दिन किसकी बारिश हुई? खुशी की। इसलिए शाह साहब ने नतीजा निकाला, आम तौर पे इंसानी जिंदगी में दुख ज्यादा और खुशी कम। आपने जो जवाब दिया आपका वेलकम है, तो बात जो है वो वैसी ही है, इसलिए ज्यादा परेशान नहीं होने का। अपने बाबा आदम पे भी ज्यादा क्या आई, हाँ, इसलिए परेशान नहीं होने का। ये तो जिंदगी का खासा है, तकलीफ आए रंज, अल्लाह से मांगना नहीं है, अल्लाह से मांगना हमेशा क्या है? आफियत। हम तो आजमाइश के काबिल नहीं है, लेकिन आ जाए तो, ये तो बाबा आदम से चला है। अपने लोगों भी मीठू मीठू हफ हफ ने कड़वू कड़वू थू थू है, आपने बोले ने कहावत छे के बाप जेवा बेटा ने वड़ जेवा तेटा, तो भाई बाप पर भी गम की बारिश तो बेटे पे भी गम की बारिश है। तो अल्लाह से आफियत मांगो, लेकिन आए तो कोई बात नहीं। और हजरत थानवी ने लिखा कि जिस पर दुनिया में जितना ज्यादा तकलीफ आई होगी हालात, जन्नत की नेमतों की कदर उसे उतनी ही ज्यादा होगी। इसीलिए बड़े बूढ़े कहते हैं ने कि जीने पहला गरीबी जोईली हुई ने पसीना पाए माल आवे तो बची ये कदर करे, है ना। हाँ, एक एक रुपया एक एक पैनी खर्च खर्च सोच सोच के जो है वो खर्च करता है। ठीक है, आइसलैंड में 159 नु दूध छे मोटू ने मोरिसन में 169 नु, 10 पैनी हारू आटलू चाले थे है। और इंडिया में आप रकम भेज दो तो
चार रस्ते पे चीज सस्ती मिलती है, गांव में महंगी, तो कि कहीं नहीं कहेंगे मुफ्त जावेला है। हाँ, माले मुफ्त दिले बेरहम। तो वैसी जो है वो चीज है, तो वो कदर आदमी को होती है, तो जन्नत की कदर वैसी ही जो है होगी। इसीलिए हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा उनके महबूब उस्ताद दारुल उलूम देवबंद के सबसे पहले सदर मुदर्रिस हजरत मौलाना याकूब साहिब नानोती रहमतुल्लाह अलैह से अजीब सवाल किया। देखिए हदीस का मफहूम है कि अल्लाह ताला जन्नत से पूछेंगे, अली तू भरी, यह हमारे हजरत का तर्जमा था, यह वैसे जहन्नम के मुताल्लिक है, जहन्नम के मुताल्लिक है, यौम नकूलु लि जहन्नम हलिम तलाती व तकूलु हल मिम मजीद, कि जहन्नम तू भरी, तो वो कहेगी हल मिम मजीद हल मिम मजीद। हजरत मौलाना अबरार अहमद साहिब दुलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, रमजान में इधर देखो, रमजान में ये भी जहन्नम बना हुआ होता है इफ्तार के वक्त, हल मिम मजीद हल मिम मजीद हल मिम मजीद है। तो ये भी गोया के पेट जहन्नम से उसकी ताबीर की के ढूंसो ढूंसो और जितना जो है वो अंदर आता है। बहरहाल जैसे जहन्नम वो ये कहेगी आने दो, तो जन्नत भी इतनी बड़ी है, आरिफ भाई टेंशन मत लीजियो, सब जाएंगे फिर भी जगह खाली होगी जन्नत में, फिर भी जो है वो जगह खाली होगी। तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, उसी वक्त एक मखलूक को पैदा करेंगे, हदीस में मफहूम है, उसी वक्त एक मखलूक को पैदा करेंगे और उनको डायरेक्ट दाखिला किसमें हो जाएगा, जन्नत में हो जाएगा। गोया कि इन पे कोई रंग गम तकलीफ ना, उनको नमाज पढ़नी पड़ी है अब्दुल सलाम भाई, ना रोजे रखने पड़े, ना आपको एक घंटे से मेरा बयान सुनना पड़ा इधर है, कोई तकलीफ जो है उनको उठानी हाफिज इम्तियाज नहीं पड़ी। तो हजरत थानवी के मुंह में पानी आ गया, इसलिए कि इंसान की जिंदगी तो रंजो गम लगे हुए हैं, हर सुबह नई तकलीफ, हर शाम नई मुसीबत लेके आती है। तो हजरत थानवी ने फरमाया कि हजरत काश के अपना शुमार भी इसी में होता है, काश के हम पैदा ही नहीं होते है, इतने दुनिया के बखड़े बखेड़े, इतने रंग, इतने गम, इतने तकलीफ है, रोज नई नई मुसीबत, नई नई बीमारी, तो काश के ऐसा ना होता। मैंने बताया कि 40 वर्ष थे गया डॉक्टर पास चेकअप करावता रहे, आ कंट्री में आपको राइट छे, એમ કે લોહી બી ચેક કરાવવાનું, પેશાબ બી, મેં કે મને તો ચેકઅપના નામથી જ બીક લાગે હે, કે હારો રિપોર્ટમાં નહીં આવવાનું નહીં આવી જાય। તો બહરહાલ હઝરત થાનવીને ફરમાયા કે હઝરત કાશ કે ઇસમે હમારા શુમાર હોતા, અલ્લાહુ અકબર। હઝરતને ફરમાયા કે નહીં નહીં અશરફ અલી, નહીં નહીં, જન્નત કી જો કદર અશરફ અલી તુજે ઓર મુજે જન્નત મે જાકર હોગી, વો ઇસ મખલૂક કો નહીં હોગી। ક્યું નહીં હોગી, तकलीफ ही नहीं उनको, कोई रंज गम और तकलीफ ही जो है वो उन्होंने नहीं उठाई। तो खैर बहरहाल अल्लाह से मांगना आफियत है, अल्लाह सबको खुश रखे, आफियत से रखे, रंजो गम को से दूर रखे, लेकिन अगर आ जाए तो हिम्मत जो है वो करनी है। अल्लाह ताला की तकदीर से, अल्लाह की जात से शिकवा शिकायत मोमिन का सेवा नहीं है। खैर ये बात तो यहीं से भी चली थी और वक्त हो रहा है। मैं कह रहा था ईमान जन्नत से चला है, अमल दुनिया में आया और वापस जन्नत में चलेगा। 10 मिनट है, एक चीज़ जो औरतों की बड़ी कमज़ोरी है वो सुना दो, ये भी ईमान का हिस्सा है। मुझे कुछ बातें इसी पे कहनी थी लेकिन वक्त हो गया। ईमान किसका नाम है, जल्दी जल्दी, ईमान मुजमल में भी मैंने और आपने पढ़ा और ईमान मुफस्सल में भी। औरतें आज ख़ास तौर से सुन रही है तो उनके मुतालिक अगली बात कहना है। ईमान मुजमल और ईमान मुफस्सल, नाम ही ईमान है, मुजमल यानी मुजमल तौर पर हमने ईमान ले आए, और मुफस्सल उसमें है आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी वल कदरी खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला। तो अच्छी और बुरी भली और बुरी तकदीर किसकी जानिब से, अल्लाह ताला की जानिब से। यह हमारा ईमान है, जो कुछ होता है किसकी तरफ से, अल्लाह की तरफ से। इसीलिए कुरान करीम ने अंबिया की दुआ को जिक्र फरमाया,
उनके ईमान और अकीदे को जिक्र फरमाया मेरा और आपका ईमान बनाने के लिए। बड़ी उम्र हो गई है हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की, घर में औलाद नहीं है, तो वो दुआ करते हैं किससे? अल्लाह ताला से कि ए अल्लाह तू मुझे औलाद अता फरमा। हुनालिक दुआ ज़करिया रब्बा قال ربي هب لي من لدنك ذريه طيبه انك سميع الدعاء। तो अंबिया ने हमें ये सिखाया, नबी की दुआ ने सिखाया, औलाद देना किसका काम है? अल्लाह का काम है, नंबर एक। नंबर दो, नरीना औलाद देना, नरीना यानी लड़का, लड़की हो या लड़का हो ये किसका फैसला है? अल्लाह ताला का। हाँ, ये अल्लाह ताला का फैसला है, और अल्लाह ताला खुद कुरान में कह रहे हैं लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द यखलुकु मा यशा यहबु लिमन यशाउ इनाथा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। फरमाया कि सब कुछ अल्लाह ताला के कब्जे कुदरत में है, वो जिसको चाहता है जैसा चाहता है पैदा करता है, कहीं चाहता है यहबु लिमन यशाउ इनाथा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, किसी को सिर्फ बेटे ही बेटे देता है और किसी को सिर्फ बेटी ही बेटियां देता है। औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनाथा, और किसी को चाहता है तो बेटे भी देता है और बेटियां भी देता है। वयजअलु मन यशाउ अकीमा, और किसी को चाहता है तो बांझ रखता है, न बेटा न बेटी औलाद देता ही नहीं। और नबियों में भी ऐसे नबी गुजरे हैं कि उनके घर कोई औलाद नहीं हुई है, बुजुर्गों में भी ऐसे बुजुर्ग गुजरे हैं कि औलाद कोई नहीं हुई है। हजरत थानवी जिनका मैंने अभी जिक्र किया, हजरत के यहां कोई औलाद नहीं थी पहली शादी की। अब घरवाली ने खुद कहा, देखिए ये मसला भी हमारे मुआशरे में समझने का है, धनियों के हस्बैंड शोएब भाई देखिए बीजी शादी करूँ हो तो बैरी ने पूछू जरूरी नहीं मले, देखिए शरीयत में बैरी ने पूछू जरूरी नहीं मले। अरे भाई पूछना जरूरी नहीं है, लेकिन कुरान ने जहां ये कहा कि आप दूसरी शादी भी कर सकते हैं, तीसरी भी सूरह निसा में वहां फरमाया मसना वसुलासा वरुबा फइन खिफ्तुम अल्ला तादिलु, ये शर्त लगाई कुरान ने, फवाहिदतन अव मा मलकत अयमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलु। फरमाया अगर इंसाफ नहीं कर सकते दूसरी शादी कर दोनों बीवी के साथ तो एक ही रखो, कुरान ने ये भी कहा। लेकिन मीठा मीठा हो बाबा, आपने आगलो तर्जुमो तो आवड़े नहीं, कुरान ने आखी आयत मारी शोएब भाई आपने तो झूमला याद कि कुरान मरद ने कही मसना वसुला सवरुबा, बस हैं अगर कुछ नहीं देखते कि कुरान ने शर्त लगाई कि नहीं। कुरान ने कहा है दूसरी की इजाजत उस वक्त है जब पहली से इंसाफ करो, इसीलिए शरीयत में दो बीवियां हो तो बारी बारी मुकर्रर करनी पड़ेगी, हफ्ते में तीन दिन इसके घर तो तीन दिन दूसरे के घर। अब तुम्हें कह के एक रह गए थे तो एक हफ्ते इसके यहां ज्यादा तो दूसरे हफ्ते दूसरे के यहां जो है वो ज्यादा, समझ आया ना? हाँ, और सफर में भी जाना है तो हुजूर के लिए तो जरूरी नहीं था एक से ज्यादा बीवियां थी तो, लेकिन हुजूर ने इसलिए किया कि हमें बतलाया सफर में जाना है, तो यही नहीं कि भाई नवीन लेने बदले नया करे। हमारे शहबाज शरीफ जैसे प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान नो बहनो तो वे पेपर वाला लगता है कि फर्स्ट लेडी कौन बने, कारण कि इन्हें तो शादी कर ली है कि खातून अव्वल कौन बनेगी, पहली दूसरी के तीसरी, फर्स्ट लेडी बोलते हैं ना। हाँ, तो कुरान हुजूर क्या करते थे, सफर में जाते थे तो कुरान अंदाजी करते थे, चिट्ठी फरकाऊ उसमें जिसका नाम निकलता था उसे ले जाते। तो यहां भी दो बीवियां हैं, या तो एक सफर में इसको दूसरे सफर में उसको ले जाओ, तो हमको खाली इतना याद है। और बीवियों को दबा के रखते हैं औरतों को, दूसरा उसको धमकी चुपचाप हमरा कर जे कहते क्या करें के नहीं तो हमड़े बोली देवा, तभी हम जी क्या हूं बोली देवा है। और बास तो कहते हैं कि तोड़े तोड़ हम टी बोली देवा, ओ कम बखत ये तो गुनाह का काम है, वाके हो जाएगी गुनहगार होगा। क्या शरीयत ने तलाक तुझे बीवी पे काबू पाने के लिए दी थी, उसे धमकाने के लिए दी थी? अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा।
बाज औरतें मुंह से जुबान से नहीं कहती, दिल में शिकायत करती है कि इस्लाम ने कैसा निजाम बनाया। याद रखो, हमारे अमल से औरतें इस्लाम से मुतनफिर होती है, नफरत करने लगती है वो, या जुबान से नहीं कहेगी, दिल ही दिल में वो सोचती है ये कैसा इस्लाम का कानून है, ये कैसा निजाम है। इस्लाम का निजाम खराब नहीं है, इस्लाम का कानून खराब नहीं है। इस्लाम ने तो तलाक देने का तरीका बतलाया है, जैसे निकाह का तरीका है, वक्त नहीं है आपको बतलाया था, इस्लाम में जैसे निकाह का तरीका है तलाक का भी तरीका है। हाँ तरीका है, मैं फिर बोल रहा हूं, तरीका है, तरीका है, तरीका है कि कैसे जो है देनी है। ये नहीं कि जब जिसके जी में आया, जब गुस्से में आया और जब आया धमकाने के लिए। और बाज मर्द तो इतने बुरे होते हैं कि औरतों को शर्ती तलाक रख देते हैं कि तू ये आ करूं तो तने तलाक, हालांकि उसमें औरत का कोई कसूर नहीं है। अब बच्चे हो गए होते क्या करें। हां सब औरतें ऐसी भी नहीं होती, बाज मतलब पंक्चर दूसरे टायर में भी होता है वो भी, फिर बाज औरतें भी चाहती है कि मरो मियो मरो धनी मरी आंगड़ी पर नाचा करे, तो वो कोई खिलौना है कि नचता रहेगा है। तो दोनों तरफ जो है ये गलत चीज है, इंसाफ के साथ ये मियां बीवी का रिश्ता निभता है, इंसाफ के साथ जो है वो चलता है। इसीलिए हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं मियां बीवी की जिंदगी नमाज रोजे से नहीं चलती, अखलाक से चलती है। मियां चाहे कितना ही नमाजी हो, तहज्जुद का पाबंद हो, सब नवाफिल पढ़ता हो, नफली रोजे रखता हो, नफली खैरात, बीवी से अच्छा सलूक नहीं है। या बीवी चाहे कितनी ही राबिया बसरिया बन जाए, हैं बड़ी नेकबाज पाकबाज, लेकिन मर्द का के साथ अच्छी तरह पेश नहीं आती, अच्छे अखलाक नहीं है, तो ये जिंदगी ये गाड़ी चलती नहीं। इसलिए याद रखो, ये नफली इबादत पे नहीं चलता जिंदगी का घराना, ये शादी की चीज़, ये अखलाक से जो है वो चला करती है। बहरहाल तो मैं आपको बता रहा था कि वहां शर्त रखी, और आगे आपने देखा कुरान की आयत, औमा मलकत तैमानुकुम, और एक बीवी से भी इंसाफ नहीं कर सकते तो फरमाया बांधी रखो। पहले जमाने में बांधी होती थी, फरमाया निकाह ही मत करो, समझ आया। तो ये इंसाफ जो है वो शरीयत ने बतलाया, इसलिए जो शोहर इस तरीके से धमकाते हैं इस तरीके से वो गलत है। और दूसरा निकाह, आप कहते बीवी से इजाजत नहीं लेना है, नहीं लेनी है, लेकिन इंसाफ तो करना है। तो मैं इस पे समझा रहा था, हजरत थानवी को बीवी ने इजाजत खुद दी, पहली बीवी ने, कि हजरत आप निकाह कर लीजिए दूसरा। अब ऐसी बीवी कौन होगी हैं, ये क्यों दी कि हजरत ने इंसाफ किया होगा, है ना, इंसाफ किया होगा, तो कहां दूसरा निकाह खुद कर लीजिए, दूसरा निकाह हजरत ने किया तब भी औलाद नहीं हुई। तो पता चला कुरान की आयत पे वय जलू मई यशाऊ अकीमा, अल्लाह जिसको चाहता है तो कुछ भी नहीं रहता, न लड़का न लड़की जो है अल्लाह ताला। और हजरत थानवी ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है आमाल कुरानी, उसमें वजीफा बताया, किसी को औलाद न हो तो इस वजीफे पे अमल करो इस तरह। अब हजरत थानवी हंसते हुए फरमाते थे मेरे वजीफे पे अमल करके कई लोग साहिब औलाद बन गए और मैं ही ला औलाद रहा है। और फिर हजरत ने फरमाया वजीफे पे अकीदा मत रखो, वजीफे से औलाद होती तो मेरे यहां पूरी की पूरी टीम होती है। पता चला कि वजीफा सिर्फ एक सबब और जरिया है, औलाद अब भी कौन देगा, अल्लाह ही देगा, समझ आया। आखिरी बात, बाज नंदे और सास सासू, लड़के का निकाह हुआ और उसके घर एक लड़की, दो लड़की, तीन लड़की, लड़कियां ही लड़कियां आ रही है, तो दिन भर ताना देती रहती है, दिन भर बुला बुला कहती रहती है। बल्कि बाज माएं बेटे से कहती है कि आ तो एकली पोईरी जना करे, तू बीजी शादी कर, ताकि पोईरो पैदा था इन अपनी नस्ल आगर चाले। देखिए नस्ल तो हुजूर की लड़के से नहीं चली, किससे चली है, लड़की से जो है वो चली है। तो जिसकी नस्ल लड़की से जो है वो आगे चले, तो भाई वो तो हुजूर की सुन्नत पे अमल हो गया है। तो शरीयत ने तो हर चीज हमारे लिए रखी, इसलिए जो एडवर्टाइज ऐसी देती हैं माएं और बास बाप भी और बास बहनें कि अने तो एकली पोईरी थाया करे, तू बीजी शादी कर ले, ताकि अगर आपड़ी नस्ल जैसे थे चाले, ये ईमान के खिलाफ बात है। ये ईमान अभी मजबूत नहीं है, ईमान पूरा नहीं है। जो सास जो नंदे
ये ताना देती है अपनी बहू को कि इसको तो लड़कियां ही लड़कियां होती रहती है, लड़कियां ही लड़कियां जो है होती रहती है। अब अगली बात सुनो, आज की साइंस ने यह साबित किया, ये साइंसी बात है, कुरान हदीस की नहीं। जिसका नुतफा गालिब आ जाता है वैसी औलाद होती है। मर्द का नुतफा औरत पर गालिब आया तो बच्चा पैदा होगा, और औरत का नुतफा मर्द पर गालिब आया तो बच्ची पैदा होगी। अब कमजोर दोनों में कौन है? चले आप ना बोले हैं, लेकिन बहरहाल ये तो वही बात हो गई कि इल्जाम औरों को देते थे, कुसूर अपना निकल आया है। इल्जाम गैरों को देते थे, कुसूर अपना निकल आया। और दूसरी कहावत भी शादी का आएगी कि चोर उल्टा कोतवाल को काटे हैं। तो इसलिए भाई याद रखो, इस तरीके से ताने देना, दूसरी शादी पर लड़के को उभारना, ये ईमान के खिलाफ बात है। इसका मतलब अभी हमारा ईमान मजबूत नहीं हुआ। अगर इस आयत पे ईमान होता जो मैंने आपको सुनाई कि यखलुकु मा यशा यहबु लिमन यशा व इनाथा व यहबु लिमन यशा अज़्ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुक्रानन व इनाथा व यजअलु मन यशा अक़ीमा इन्नहु अलीमुन क़दीर। क़यामत की सुबह तक, या कह लीजिए कि मरते दम तक, कोई सास अपनी बहू को इस तरह ताना नहीं देती। और ये भी अजीब बात है कि लड़के के घर लड़की लड़की ही होती रहे, लड़कियां तो कुछ नहीं है तो जो है ताना देगी, और अपनी लड़की को ब्याह ही है, शादी की है, और अब दामाद के घर लड़कियां ही लड़कियां आ रही है तो हूं के कहीं नहीं है कि दिख रहा दामाद ने हूं के जमा ने दिख रहा है कि यमा कहीं नहीं, अल्लाह की रजा पर राजी रहे, अल्लाह जे दे थे आपने कबूल। वाह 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 है के जब बहू के यहाँ है तो तब अल्लाह जो दे वो कबूल नहीं है आरिफ भाई, और लड़की के यहाँ हुआ तो ठीक है, अल्लाह जे दे जिना पर अपने एम के इन्हा पर जी छे राजी एम के रेवा। बेटा बीवी से मोहब्बत करता है तब भी माँ बाप को बास जलन होती है, बास माँ बाप तो हूँ कहते के बाइलो थे हैं, ठीक है के बहनो थे एम के बीवी का गुलाम है ना। और जब भी दामाद घर आएगा तो जहन बनाएगी, जैसे तबलीग वाले जहन बनाते हैं ना माशाल्लाह, उनको फन हासिल है, अच्छी चीज है। तो इसी तरीके से वो जमाए का जहन बनाएगी कि हाँ एम के पोईरी हाथ हारे पखटी रेवानू अव रेवानू तेव रेवानू एम के तारा जे ससरा बाजी छे ने मने बहु हारी थी राखी, अल्लाह जाने कितनी हारी थी राखी है। लेकिन बहरहाल जो है वो इस तरीके से कहते, तो हमारा मेयार अलग है, समझ आया कि नहीं। तो ईमान में ये चीज भी, हम इसको ईमान नहीं समझते, इसको अकीदा, ये कुरान अकीदा बना रहा है। इसका मतलब मेरा और आपका कुरान पे अकीदा नहीं है, कुरान पे जो है वो ईमान नहीं है। हमें अपने ईमान की जो है वो खैर मनाने की ज़रूरत है। बहरहाल जो कुछ कहा सुना गया, अल्लाह तबारक व ताला काबिल अमल बातों पर हमें जो है वो अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। जैसा ईमान अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मतलूब था, मतलूब है, अल्लाह मेरे और आपके और हर औरत के, हर मुसलमान के ईमान को वैसा ही जो है वो बना दे जैसा अल्लाह तबारक व ताला को ईमान मतलूब है। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तग़फिरुक। जजाकअल्लाह तुम्हारा बद्दर साथियों।